मोदी सरकार साल 2021 तक कोलकाता में अंडर वाटर मेट्रो दौड़ाने की तैयारी में है। दरअसल इंडियन रेलवे के अंतर्गत कार्य करने वाली कोलकाता मेट्रो ने देश की पहली ऐसी ट्रांसपोर्ट टनल बनाई है जो नदी के अंदर से होकर गुजरेगी। देश की पहली अंडर वाटर टनल कोलकाता में हुगली नदी के नीचे बन रही है। वैसे कोलकाता में ही सबसे पहले मेट्रो रेल की शुरुआत की गई थी। अब कोलकाता में सबसे पहले पानी के अंदर मेट्रो चलाने की तैयारी चल रही है। इस मेट्रो को कोलकाता में हुगली नदी के नीचे से गुजारा जाएगा, जिसके लिए रेलवे ने तैयारियां पूरी कर ली है। इस ट्रेन को चलाने के लिए खास सुरंग बनाई गई है जो 520 मीटर लंबी और करीब 30 फुट गहरी होगी। जानकारों की माने तो मेट्रो नदी के तलहटी से 13 मीटर ऊपर से दौड़ेगी। प्रत्येक टनल का इंटरनल डायमीटर 5.5 मीटर तथा दीवार की मोटाई 275 मिलीमीटर होगी। कोलकाता मेट्रो की यह ट्रेन सॉल्ट सेक्टर 5 से हावड़ा मैदान के बीच 16 किलोमीटर का सफर तय करेगी। मेट्रो के पहले फेज को जल्द ही कोलकाता की जनता के लिए चालू कर दिया जाएगा, जिसमें वह अपनी इस खास यात्रा को अनुभव कर पाएगी। ट्रेन को पानी के रिसाव से सुरक्षा देने के लिए 4 हाईटेक सुरक्षा कवच सुरंग के भीतर लगाए गए हैं। जानकारी के मुताबिक इस सुरंग को पार करने में कोलकाता मेट्रो को सिर्फ 1 मिनट का वक्त लगेगा। बता दें, इस प्रोजेक्ट पर साल 2009 से काम चल रहा है और अब उम्मीद की जा रही है कि 2021 में इस पर ट्रेन दौड़ने लगेगी। कोलकाता मेट्रो रेल के दूसरे चरण की परियोजना जापान के सहयोग से पूरी की जा रही है। इस सुरंग में 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से मेट्रो ट्रेन दौड़ पाएगी।